નમસ્તે, હું આદર્શ છું. વેલકમ ટુ આદર્શ એજ્યુકેશન સોસાયટી. Hello children, Standard 1st, Subject English. Today we will start our new lesson. It is Unit 4. Once I saw a little bird. Now let's start. Hello children, how are you all? Okay, Standard 1st, Subject English. Today we will learn Unit 4. Our new exercise in this unit, right? तो हमारी पोयम का नाम क्या था बच्चों? Once I saw a little bird. Yes, once I saw a little bird. मैंने एक दिन एक little bird, छोटा सा bird देखा. तो आज हम कुछ नया सीखेंगे. Reading is fun, right? Reading is fun सबको सीखना है, right? तो आपको reading पसंद है ना बच्चों? तो चलो आज हम reading करते हैं. तो यहाँ पे हमारे पास क्वेश्चन है, तो मैंने आपके लिए आंसर रेडी किए हैं, तो आपको भी ऐसे ही आंसर रेडी करना है, राइट? ओके, नाउ लेट्स रीड द क्वेश्चन ऑफ इट, राइट? ओके, व्हाट डिड द चाइल्ड सी? ओके चिल्ड्रन, नाउ सिंग, से विथ मी, यू हैव टू रीड, राइट? व्हाट डिड द चाइल्ड सी? तो बच्चों आप बताओ कि पोयम में जो बच्चा था, जो एक छोटा सा बॉय था, उसने क्या देखा था? उसने क्या देखा था पोयम में? यस, ओके, नाउ वी विल सी आवर आंसर. द चाइल्ड सॉ अ लिटिल बर्ड. क्या देखा था बच्चों? चाइल्ड ने क्या देखा था? लिटिल बर्ड, राइट? छोटा सा बर्ड देखा था ना? हाँ, वेरी गुड. लिटिल बर्ड. व्हाट इज द मीनिंग ऑफ लिटिल बर्ड? Small bird, little bird, छोटा सा bird, right? Okay. Now next question we will see. What was the little bird doing? Okay children, can you tell me what was the little bird doing? छोटा सा bird क्या कर रहा था? नहीं पता आपको? पता है, आपने poem read की है ना? Okay. Now let's see. The little bird sat up on window. Yes, window के ऊपर बैठा हुआ था. Yes. हाँ, लिटिल बॉय जो छोटा सा बर्ड था वो कहाँ पे बैठा था? विंडो के ऊपर बैठा था, राइट? द लिटिल बर्ड सैट अप अ विंडो. वेरी गुड. तो आपको फर्स्ट क्वेश्चन का भी आंसर याद हो गया और यहाँ पे सेकेंड का भी आंसर याद हो गया, राइट? तो चलो वन मोर टाइम रीड करते हैं, राइट? व्हाट डिड द चाइल्ड सी? व्हाट डिड द चाइल्ड सी? The child saw a little bird. पहले हमने क्वेश्चन में देखा था C, S-E-E-C. तो जब हम आंसर देते हैं कि मैंने ये देखा था, मतलब कि C देखने का काम हो चुका, तो अब C का क्या हो जाएगा? saw, S-A-W, saw. The child saw a little bird. Very good. What was the little bird doing? लिटिल बर्ड क्या कर रहा था बच्चों? द लिटिल बर्ड सैट अप अ विंडो. तो लिटिल बर्ड विंडो के ऊपर बैठा हुआ था ना? हाँ, तो यहाँ पे हमारे क्वेश्चन आंसर कंप्लीट हो गए. क्वेश्चन नंबर 1 भी कंप्लीट हो गया, क्वेश्चन नंबर 2 भी कंप्लीट हो गया, राइट? सो अवर रीडिंग इज फन इज कंप्लीट. नाउ लेट्स सी अवर नेक्स्ट एक्सरसाइज. नेक्स्ट वी विल सी लेट्स टॉक. तो अब हमें बातें करनी है. वी हैव टू टॉक अबाउट इट, राइट? तो यहाँ पे मैंने आपके लिए 2 क्वेश्चन रेडी किए हैं, आपके टेक्स्ट बुक में है, राइट? ओके, फर्स्ट क्वेश्चन वी विल सी इट, राइट? डू यू सी एनी बर्ड अराउंड योर स्कूल और योर हाउस? तो बच्चों, क्या कभी आपने बर्ड्स देखे हैं अराउंड योर स्कूल? आपके स्कूल के आसपास या फिर घर के आसपास आपने बर्ड्स देखे हैं? सपोज योर आंसर इज यस. आपने देखे ही होंगे बर्ड्स, बहुत सारी जगह पे आपको दिखने को मिलेंगे. घर के बालकनी में दिखेंगे, राइट? फिर आपका आंगन है तो आंगन में भी बर्ड्स आते हैं, टेरेस है तो टेरेस में भी बर्ड्स आते हैं. तो हमने घर पे तो बहुत सारी जगह पे बर्ड्स देखे हैं, राइट? और स्कूल में आपने नोटिस किया होगा कि ग्राउंड है तो ग्राउंड में भी आते हैं. फिर लॉबी होती है, ट्रीज होते हैं, हमारा गार्डन एरिया है, वहाँ पे भी बर्ड्स आते हैं, राइट? तो आप उसके आंसर बहुत ही अच्छी तरह से आपके वर्ड्स में दे सकते हो, राइट? यस, में आपने जहाँ जहाँ बर्ड्स देखे हैं तो वो आप प्लेस
ये नेम्स यहाँ पे राइट डाउन करके बहुत ही अच्छी तरह से ये क्वेश्चन का आंसर दे सकते हो, राइट? नाउ लेट्स सी आवर नेक्स्ट क्वेश्चन. व्हाट इज इट? हैव यू ट्राइड टॉकिंग टू देम? क्या आपने कभी बर्ड्स के साथ बातें करने की ट्राई की है? यस, मैं तो करती हूँ. आप करते हो? हाँ, मुझे तो बर्ड्स के साथ बातें करना बहुत पसंद है. जब वो मेरी विंडो के ऊपर आता है तब मैं बातें करती हूँ. फिर बालकनी के पास आता है तब भी मैं बातें करती हूँ. तो अच्छा लगता है, राइट? तो आपने भी कभी ट्राई किया होगा, राइट? तो आपको यहाँ पे आंसर देना है, राइट? यू हैव टू टेल मी एंड यू हैव टू talk about it. What is your answer? Right? Okay. So our let's talk topic is complete here. First question was, do you see any birds around your school or your house? Right? Okay. You can say this answer in your words. Okay. And next question is, have you tried talking to them? क्या आपने कभी बर्ड्स के साथ बातें करने की ट्राई की है? तो आपको यहाँ पे राइट आंसर देना है, राइट? Okay, so our let's talk topic is complete, right? Now let's do, right? Our next exercise, let's do. हमें कुछ करना है. क्या करना है बच्चों? ये किसका पिक्चर आपको दिख रहा है? It is a beautiful peacock picture, right? आपको पिकॉक पसंद है? Yes, मुझे भी बहुत पसंद है, right? तो यहाँ पे पिकॉक का पिक्चर तो है लेकिन something is missing. कुछ मिसिंग है. आपको दिख रहा है? ये प्रॉपर ड्राइंग नहीं है. कुछ यहाँ पे मिसिंग है. ये जो लास्ट वाली लाइन है ना वो पूरी डॉटेड लाइन है, राइट? तो हमें तो पिक्चर कंप्लीट करना पड़ेगा, राइट? तो आप कैसे कंप्लीट करोगे? तो उस डॉटेड लाइन को आपको मैच करना है, राइट? तो चलो अब क्या करेंगे हम? तो यहाँ पे तो एक हेडिंग है. चलो रीड करते हैं. जॉइन द लेटर्स फ्रॉम ए टू जेड. वाव, हाँ, अब मुझे आइडिया आ गया. आपको आइडिया आया? हाँ, यहाँ पे देखिए, A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. यस, यहाँ पे तो अल्फाबेट है, स्मॉल अल्फाबेट, राइट? तो हमें उस अल्फाबेट को ट्रेस करते करते पीकॉक कंप्लीट करना है, राइट? तो चलो अब सब आप करोगे पीकॉक कंप्लीट तो हमारी पिक्चर कैसी हो जाएगी? ड्राइंग कंप्लीट हो जाएगी, राइट? चलो अब हम ड्राइंग स्टार्ट करते हैं, राइट? ओके, ओपन योर टेक्स्ट बुक and take your pencil and eraser and start drawing the tracing line of this let's do exercise, right? आपको भी let's do exercise करनी है, मेरे साथ करोगे? चलो अब हम ट्राई करते हैं let's do exercise. Now look at here children. आपको यहाँ से A के साथ से ट्रेसिंग स्टार्ट करनी है, राइट? तो जैसे ही आप ट्रेसिंग करोगे तो आपका पीकॉक कंप्लीट होता जाएगा. ए के बाद क्या आता है? बी के बाद सी आफ्टर डी ई के बाद क्या आता है बच्चों? एफ. ओके, वी रीच टिल एफ तक तो हम पहुंच गए. अब एफ के बाद कहाँ जाना है हमें? जी. वेरी गुड. नाउ आपको जी तक पहुंच गए. आपकी लाइन जी तक पहुंची. ओके, नाउ नेक्स्ट जी एच. ओके, एच तक तो हो गई. देखो हमारी ट्रेसिंग कंप्लीट हो गई ना. ओके, एच आई जे के एल एम. वाओ, हमारा हाफ पीकॉक कंप्लीट हो गया. देखो हो गया ना कंप्लीट. हाँ, नेक्स्ट एम एन ओ पी क्यू. वाओ, क्यू तक हम पहुंच गए. देखो कितना कंप्लीट हो गया. ये पिक्चर तो कंप्लीट होते जा रहा है, राइट? ओके, क्यू आर के बाद क्या था बच्चों? एस. वेरी गुड. एस टी
U V W X Y and Z. Wow, we reached till end तक हम पहुंच गए। तो यहाँ पे तो हमारी पिकॉक की पिक्चर कंप्लीट हो गई, साथ में हमने अल्फाबेट भी सीख लिए, रीडिंग भी हो गया, लेट्स डू एक्सरसाइज भी कंप्लीट हो गई। आपने बुक में कंप्लीट की मेरे साथ? राइट, नहीं की है तो कर लेना। ओके, अब तो बहुत इजी हो गया, राइट? यू नो अल्फाबेट्स, you can read that A, B, C, D and you can trace the line and complete the picture easily, right children? Okay, I hope you'll enjoy this drawing peacock picture, right? Thank you for joining us.